दोस्तों बाय बाय। मैं आई हूँ खेतों में अपनी मकाई की सिंचाई करने, क्योंकि पानी के लिए मकाई पूरा ऐंठ गए थे दोस्तों। और हम नहीं थे, हम गए थे निमंत्रण में दोस्तों। निमंत्रण से आज आए हैं तो अपनी मकाई की सिंचाई कर रहे हैं दोस्तों। देख लीजिए, पानी भर रहे हैं खेतों में। देख लीजिए दोस्तों, पानी भर रहे हैं खेतों में। और बताइए दोस्तों, आप लोग क्या कर रहे हो? लाइट नहीं थी, लाइट दोपहर में थी तो बहुत तेज़ी से गर्मी लग रही थी। आज बहुत तेज़ी से गर्मी लग रही है दोस्तों, इसलिए दोपहर में नहीं सिंचाई किए थे, तो इस समय आए हैं सिंचाई करने। देख लीजिए, यहाँ पानी आ रहा है। देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पानी आ रहा है और मैं मकाई के खेत भर रही हूँ। आप लोग मेरी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, लाइक, कमेंट कीजिए। अब दोस्तों, मकाई में जीरा आ गया है। अभी निकला नहीं हुआ है, लेकिन जीरा आ गया है बाहर। मकाई भी बहुत बिड़र है दोस्तों, ज़्यादा गझी नहीं है। आपकी मकाई बहुत ज़्यादा बिड़र है, लेकिन क्या करूं दोस्तों, चाहे बिड़र हो चाहे गझी हो, उसको करना ही पड़ेगा और भरना ही पड़ेगा। जय श्री कृष्णा, जय श्री कृष्णा, जय श्री कृष्णा। दोस्तों देख लीजिए, यह मेरी खेती है मकाई की। कितना प्यारा लग रहा है हमारी मकाई का खेत। और मुझे बहुत तेज़ी से जब गर्मी लगती है दोस्तों, तो मैं आती हूँ यहीं खेत में, और खूब अच्छा यहाँ पे हवा लगता है, और बहुत प्यारा प्यारा हवा लगता है। यहीं पे रहती हूँ, अपना हवा लेकर यहीं से जाती हूँ दोस्तों। बाय बाय दोस्तों, बाय बाय।